हेलो मिस्टर राहुल साहब, आपके जान का फ़ोन आया है। राहुल जी, अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज़ अपना फ़ोन उठाने की प्रयास करें। मिस्टर राहुल, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत ही देर से बज रहा है राहुल जी। प्लीज़ बात को समझिए, फ़ोन उठाइए जी, कोई आपको बार बार कॉल कर रहा है। हेलो मिस्टर राहुल, प्लीज़ पिक अप द कॉल। प्लीज़ फ़ोन उठाइए अपना।